पार्टी दे रही है। हम कुछ खाने हैं, आप कुछ बोलना चाहिए? बहुत अच्छा आ रहा है, मज़ा आ रहा है। क्या क्या मंगाया है? हमने मंगवाया है आलू जीरा, कढ़ाई पनीर और चावल और अरे बस यार सारा कुछ बता दूँगी। हाँ अभी जो 3 आइटम है मैं तो पूरा बताऊँगी ना। एक पूरा थाली, एक आलू नान, और अगर कुछ रह जाए तो प्लीज़ गाइस कमेंट में बता देना कि ये मंगाना बाकी तीसरी बताइए आपको। हेलो फ्रेंड्स, हम आए हैं अमृत होटल में, तो आज मेरी मम्मी का बर्थडे है, तो हम सेलिब्रेट करने आए थे, लेकिन मम्मी नहीं है यहाँ पे। हम पूरी पार्टी करने में लगे पड़े हैं। अपना फेस जैसे ये मेरा भाई है, ये फोन में ही लगा रहता है पूरे दिन, इसको पता नहीं क्या हो जाता है। फूल लेके जल्दी आए और ये जो बंदा पानी की बोतल ले आई थी भैया लेकर आए हैं। ये जो बंदा देख रहे हैं हमारे साथ, ये बंदा हमेशा गुलाब का फूल लेके जुल्फों को स्टाइल से फोटो क्लिक करता है, वो भी आईफोन में फिल्टर्स का यूज करके। बहुत बढ़िया जिंदगी चल रही है। ये तो मैं अभी अपने गाँव से आई हूँ, मेरा गाँव का नाम हैदराबाद, हम वहाँ से आए पार्टी पहले दिन। किसे बोल रहे हैं लेवल देख लो दोबारा पार्टी का लेवल देख लो। पार्टी का लेवल आज पार्टी का लेवल बहुत डाउन है, क्योंकि तभी तो आज कहना पड़ता है मेरे को। पार्टी का लेवल देखिए, स्टार्टिंग है प्याज है और गिलास है और ये नमक है और ये मिर्ची है, इससे स्टार्टिंग है। हमारे दाल है और ये हमारा फ्रीजर है और ये हमारा फ्रीजर है जिसमें चटनी पानी लेट आएगा, तो एनर्जी वेस्ट मत कर। नहीं एनर्जी वेस्ट करेंगे तभी दवा के खाएंगे। मैं तो वैसे हमेशा दवा के खाई गिलास से भी चार्ज होंगे, संभाल के रखो। लाए प्याज का हलवा ही किधर दे दे। हाँ तेरे लिए प्याज इनको चाहिए चखना, पर चखने वाली कोई बात नहीं है। लाइव चला देती है, पंडित जी बोलते हैं तो हर जगह डाल देती है। चलो वेट करें, हमारा भी और हैंड कर दिया, ग्रहण करेंगे हो जाए।